अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम फैसल है और आप देख रहे हैं ऑल अबाउट इलेक्ट्रिसिटी यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम जानेंगे हायर की ऑटोमेटिक मशीन के बारे में कि हम इसको कैसे ऑपरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगा, आपको आसानी के साथ समझ लग जाएगी। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे पास मौजूद है हायर की ऑटोमेटिक मशीन। जैसा कि आप देख रहे हैं, हम इसको ऑपरेट करना सीखेंगे। बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके लेफ़्ट साइड पर पावर का बटन है। आपने इसको ऑन करना है। जब आप इसको ऑन करेंगे तो आपकी मशीन जो है वो ऑन हो जाएगी, जैसा कि आप देख रहे हैं। अगर आपने इसको रेगुलर यूज़ करना है, मतलब कि आप सिर्फ चाह रहे हैं कि हम सिर्फ दो बटन ही इस्तेमाल करें, पावर का और स्टार्ट का, और कोई भी यूज़ ना करना पड़े, तो आपने पावर का ऑन करना है और स्टार्ट का करना है। तो जब आप स्टार्ट पर करेंगे तो ये मशीन घूमना शुरू कर देगी लेफ़्ट राइट, मतलब ये सेंस करेगी कि मेरे पास कितने कपड़े हैं। जितने कपड़े होंगे उस हिसाब से ये पानी लेगी। तो अब इसने सेंस कर लिया है कि इसके पास कोई कपड़ा मौजूद नहीं है, तो ये वाटर लेवल लो पर रखेगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर वाटर लेवल लो पर रखा है और अब ये क्या करेगी, पानी लेना शुरू कर देगी। तो जब पानी ले लेगी उसके बाद कपड़े धोना स्टार्ट कर देगी। कपड़े धो के पानी को फेंक देगी, फिर पानी लेगी रिंग्स के लिए, फिर पानी फेंक देगी। फिर क्या करेगी, कपड़ों को स्पिन करेगी, मतलब दो दफ़ा जो है ये पानी को खंगालेगी और 5 मिनट जो है वो इसको स्पिन करेगी कपड़ों को। अब आते हैं हम इसके प्रोसेस पर कि इसको कैसे। सबसे पहले जो है ये हमने इसको रखा काटन पर। काटन को बताया आपके कि काटन के जो कपड़े हैं, इको मतलब कि जल्दी धोने के लिए, एक्सप्रेसिस मतलब उससे भी ज़्यादा जल्दी धोने के लिए, स्पोर्ट्स यानी जोगर वगैरह, वूल यानी सर्दियों के कपड़े, हैवी मतलब भारी कपड़े जो हैं, ड्रम क्लीन 3 माह 6 माह या साल बाद आप इसको खाली भी चला सकते हैं। आगे बेबी केयर, बेबी केयर यानी बच्चों के कपड़े। आगे टॉवल, टॉवल मतलब आपको पता ही है, तौलिया वगैरह। ब्लैंकेट यानी कंबल वगैरह, 15 kg तक सिंगल कंबल आप इसमें धो सकते हैं। डेल किट यानी कि फैंसी कपड़े। उसके बाद सॉफ्ट वॉश मतलब अच्छी तरह और आराम से धोना। ये सारे प्रोग्राम आप सेट करके तो आप स्टार्ट का बटन दबाएंगे। जो भी आप प्रोग्राम सेट करेंगे उस हिसाब से ये टाइम लेगा। यहाँ पर हमने क्या सिलेक्ट किया, यहाँ पर हमने एक्सप्रेस सेलेक्ट किया तो 22 मिनट्स लिए और हमने स्टार्ट का बटन दबा दिया। तो अब ये खुद ब खुद पानी लेगा। यहाँ पर अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके तो ये अब पानी ले रही है ताकि ये अपना काम कर सके। तो अब आते हैं हम इनके दूसरे फंक्शन की तरफ। सबसे पहले हम इसको बंद करेंगे क्योंकि अभी हमने इसमें कपड़े नहीं डाले। तो सबसे पहले जो है ये फंक्शन का मतलब होता है एयर ड्रायर, मतलब धुंधों में ये इस्तेमाल होता है। उसके बाद वाटर लेवल ये खुद ब खुद सेट करती है। उसके बाद आता है सोग मतलब भिगोना, रिंस यानी कि खंगालना, स्पिन यानी ड्राई करना, प्रोग्राम मतलब ये खाली वाश स्पिन वगैरह जो है। आगे डिले मतलब आप कहीं जा रहे हैं तो आप इसको टाइम सेट कर सकते हैं कि 3-4 घंटे बाद या 6 घंटे बाद ये खुद ब खुद चालू हो जाए। तो आप मैं यहाँ पर 6 सेलेक्ट करके इसको ऑन कर दूंगा तो ये खुद ब खुद स्टार्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक कमेंट और शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें। साथ नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करें और साथ दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें ऑल के नोटिफिकेशन पर, ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो आपको आसानी के साथ मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो पर। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।